सूखी खांसी के लिए बायोमैग्नेटिज्म उपचार। पहला बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह गला होगा। हम गले पर नकारात्मक और सकारात्मक मैग्नेट को समान रूप से रखेंगे। हम मैग्नेट्स को फिक्स करने और हमें किसी भी चोट नहीं पहुंचने देने के लिए हम एक धातु की प्लेट या एक टुकड़ा उस्त्र का सहारा ले सकते हैं। दूसरा बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह गला होगा। हम गले के ऊपरी हिस्से पर नकारात्मक मैग्नेट रखेंगे और गले के निचले हिस्से पर सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। तीसरा बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह योनिगुफा होगा। हम योनिगुफा के ऊपरी हिस्से पर नकारात्मक मैग्नेट रखेंगे और योनिगुफा के निचले हिस्से पर सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। यदि किसी पुरुष के साथ मामला हो तो बायोमैग्नेटिक पयर को वैसे ही क्षेत्र में लागू किया जाता है। चौथा बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह तिल होगा। हम बायोमैग्नेट को बाएं स्थलक नीचे रखेंगे और सकारात्मक मैग्नेट को उसी क्षेत्र के नीचे बाएं ओर रखेंगे। पांचवा बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह पहला पोंग एंटी का पहला पोंग होगा। हम पहले पोंग के ऊपरी दाएं पोंग के स्तर पर नकारात्मक मैग्नेट रखेंगे और पहले पोंग के ऊपरी बाएं पोंग के स्तर पर सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। छठा बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह स्टर्नम हैंडल होगा। हम स्टर्नम हैंडल के दाएं स्थलक नकारात्मक मैग्नेट रखेंगे और स्टर्नम हैंडल के बाएं स्थलक सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। सातवां बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह सबक्लेविया होगा। हम सबक्लेविया के बेस पर दाएं स्थलक नकारात्मक मैग्नेट रखेंगे और सबक्लेविया के बेस पर बाएं स्थलक सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। आठवां बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह कोस्टो डायाफ्रामेटिक होगा। हम कोस्टो के बाएं ओरी की तरफ नकारात्मक मैग्नेट और कोस्टो के बाएं ओरी की तरफ सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे, स्थानीय और पीछे की ओर। नौवां बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह आंख कोना होगा। हम आंख के दाएं कोने पर नकारात्मक मैग्नेट और आंख के बाएं कोने पर सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। 10वां बायोमैग्नेटिक पयर जिस पर प्रभाव डालना होगा वह इंफ्रा एक्सिलर होगा। हम इंफ्रा एक्सिलर में दाएं मुंह में नकारात्मक मैग्नेट और इंफ्रा एक्सिलर में बाएं मुंह में सकारात्मक मैग्नेट रखेंगे। आदर्श होगा कि इन पैरों का परीक्षण पूर्ण या लागू किया जाए। इन पैरों को लागू करने के लिए हर बायोमैग्नेटिक पयर को 5 मिनट के लिए लागू करने की सामान्य सिफारिश है। बायोमैग्नेटिक पैरों को एक खाली वृत्तक या सकारात्मक के साथ सूचित किया जाता है और एक स्थलक में एक खाली वृत्तक और एक विनम्रता के प्रतीक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको यह पसंद आया हो तो न भूले लाइक, कमेंट और शेयर करने के लिए। यदि आप इस सामग्री का आनंद लेने के लिए सहयोग करना चाहते हैं तो आप विवरण में दिए गए लिंक के माध्यम से दान कर सकते हैं। Los pares biomagnéticos se indican con un círculo vacío o con el símbolo más el positivo, y con un círculo con un símbolo menos, o la letra N, el negativo. Muchas gracias por ver este video. Si te ha gustado, no olvides darle a me gusta, comentar y compartir. Si quieres colaborar para seguir disfrutando de este contenido, puedes donar en el enlace de la descripción.